नमस्कार, मैं हूं जयदेव और आप देख रहे हैं बनिए अपने गांव की आवाज़। हरलाखी प्रखंड के झिटकी पंचायत में ग्राम पहरा में ट्रांसफार्मर दिनांक 26/6/2021 को फूंक गया है, जिसके चलते बिजली आपूर्ति बाधित है और उपभोक्ता परेशान हैं। पहरा गांव के लोगों ने जल्द से जल्द ट्रांसफार्मर उपलब्ध करवाकर विद्युत आपूर्ति बहाल करने की मांग लगातार कर रही है। ग्रामीणों के द्वारा एसडीओ बेनीपट्टी एवं विद्युत अभियंता हरलाखी को सूचना दिया गया है। विद्युत अभियंता ने जल्द से जल्द ट्रांसफार्मर बदले जाने का आश्वासन दिया है, लेकिन अभी तक इसे बदला नहीं गया है, जिससे नाराज ग्रामीणों ने सोमवार को नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। गांव के लोग आक्रोशित हैं और उनका कहना है कि ट्रांसफार्मर 24 घंटे में बदल दिया जाना चाहिए था, परंतु विद्युत विभाग द्वारा काफ़ी लापरवाही बरती जा रही है। गांव के बहुत सारे लोगों के द्वारा ट्रांसफार्मर जलने की सूचना अधिकारी को दी गई है। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बताया कि घर में हमारे बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है, फ़ोन स्विच ऑफ हो गया है, इन्वर्टर बैठ गए हैं, कई लोग पानी को भी तरस रहे हैं। गांव की हालत बदतर हो रही है। पिछले कई दिनों से पूरे गांव में बिजली बाधित है और सारे लोग अंधेरे में रहने को विवश हैं। लोगों को काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ रही है। ग्रामीणों ने विभाग से अविलंब ट्रांसफार्मर बदलने की मांग की है। साथ ही पहरा गांव के लोगों ने बताया कि गांव में जर्जर पोल एवं लुंज-पुंज लटका बिजली की तार दुर्घटनाओं को आमंत्रित कर रही है। विद्युत विभाग को पूर्व में ही आवेदन दिया गया है, परंतु विद्युत विभाग का प्रोजेक्ट बिजली तारों एवं पोल को बदलने और सुव्यवस्थित करने के प्रति गंभीर नहीं दिखाई दे रही है। फलस्वरूप हम लोग विद्युत विभाग के खिलाफ नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन करने पर विवश हूँ। ग्राम पंचायत झिटकी से जयदेव की रिपोर्ट। धन्यवाद।